चुम्मी की मम्मी को जरा सी भी तबीयत खराब हो जाए तो कहती हैं डॉक्टर के पास जाऊंगी। ठीक है भाई, बीमार हो गई तो डॉक्टर के पास तो जाना ही पड़ेगा। डॉक्टर के पास भी गई, दवा भी खरीद ली। अब दवा तो घर ले आई लेकिन एक भी गोली खाती नहीं। तो चुम्मी ने कहा, अरे माँ दवा खा लो, डॉक्टर ने खाने को कहा है तभी तो दी है। इस पर जो जवाब चुम्मी की मम्मी ने दिया वो सुनकर आप भी हक्का बक्का रह जाएंगे। और हाँ, जो लोग अपनी माँ से प्यार करते हैं वो जवाब सुनने से पहले 3 सेकंड में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। 3, 2, 1। दूर से चुम्मी की माँ चिल्ला के बोली, डॉक्टर कौन होता है रे? उसने कह दिया तो मैं मान लूं, तेरे बाप की भी नहीं सुनती मैं तो उस हरामजादे डॉक्टर की सुनूंगी। ये सुनकर चुम्मी तो पूरी तरह दंग रह गई।